स्कूटर नहीं बज रहा है यार, ये खोलना पड़ेगा। तो देखो कनेक्शन तो खोल दिए इसके मैंने, ये यहाँ से खुलेगा भाई। ये खोल तो लिया, अब ये देखना पड़ेगा खोल के इसमें हो क्या रहा है। पंखा तो नहीं जाम है, पंखा फ्री है, इसका सप्लाई आती है इसमें, बजता नहीं है। आज बजा नहीं है लाइट जाने पे, लाइट आने पे ये निकला खुल गया इसमें। अब इसके कार्बन भी सही है, ये रगड़ लगी है यार इस पर, क्या हुआ है। चलो देखते हैं, आपको खोल के। नहीं भाई इसके कार्बन है, ये लगा एक यहाँ लगागा